अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है सब दोस्तों का। ठीक है, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो यार अभी मैं ना इनको पालक वगैरह डाल रहा था। जैसे मैंने पालक डाली है तो मैंने देखा कि ऊपर मादी बैठी हुई मटकी उसने वैसे कर ली हुई थी चूज़, लेकिन मुझे नहीं पता उसके साथ क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। ये मटकी इसने चूज़ कर ली थी इस वाइट मादी ने, ये जो नीचे बैठी हुई है ये देखें। ये इसने अंडा भाई नीचे ही दे दिया, यानी कि ऊपर बैठी बैठी ने अंडा दे दिया, वो नीचे गिर गया। अब मुझे नहीं समझ में आ रहा कि क्यों इसने यानी कि अंडा ऐसे ही दे दिया भाई। हालांकि ये मटकी में बैठ भी रही थी तो समझ में नहीं आया, या तो फिर इसने अभी मटकी को पसंद नहीं किया था, क्या मसला है क्या नहीं है। पैर भी लगा हुआ है तो ये इसने अंडा फेंक दिया, बिल्कुल ताज़ा अंडा है। तो अब देखते हैं क्या करती है आगे, कोई मटकी यानी कि चूज़ करती है भी कि नहीं करती है। मैंने गौर तो नहीं किया लेकिन मेरे सामने नीचे गिरा है। एक वाइट माती ऊपर बैठी हुई थी, ये जो सामने बिल्कुल ये वाली ये बैठी हुई थी, एक वो सामने मटकी में बैठी हुई है। ये देखें, ये भी अंडों में थी। इसने भी मटकी चूज़ नहीं की थी तो या इसने फेंका या वाइट ने फेंका। मुझे देख के लग तो नहीं रहा वाइट को कि वाइट ने फेंका होगा, क्योंकि इसकी बैंड तो देखिए अभी तक खुली हुई है। तो ये रेड है, इसकी मादी बाहर आई हुई है, ये अंडों में बैठी हुई है इस मटकी में। ठीक है, ये देखें ये चले गया वापस उधर ही। अब मुझे नहीं समझ में आया कि इसने अंडा क्यों फेंक दिया है भाई। अब मैं देखूँगा कि ये मटकी में क्या यानी कि प्रोग्रेस दिखाती भी है कि नहीं दिखाती। नहीं तो फिर मुझे जो डाउट हो रहा है ना, ये जो सामने नर बैठा हुआ है ये क्रशर का, इसने कोई मसला किया हुआ, क्योंकि ये दो मादियों के पीछे पड़ा हुआ है। फिर मैं इसको निकाल दूंगा भाई। ये भी किसकी वेंट चेक करें आप, ये देखें ये अभी भी अंडों में है। मुझे नहीं लगता किसने गिराया होगा, फिर उसका ही मुझे लगता है उसने ही अंडा भेज दिए थे जो इस मटकी में है। देखते हैं क्या बनता है प्रोग्रेस क्या। अभी मैं इनको डालने लगा था, ये देखें ये समुद्री झाग में लेके हूँ। ठीक है, ये डालने लगा हूँ। ये 4 भी समुद्री झाग के, और ये काला नमक ये डालने लगा उसकी डेली, और ये वाइट नमक ये डेली। ये 50 स्टोर से ना इजीली से मिल जाता है आपको। ठीक है, तो ये आप ला कर डालना। ये देखो फिशर को भी मैंने डाल दिया होगा। तो अभी मैंने को पालक डाली थी, ये देखें पालक खा रहे हैं, शौक़ से खाते हैं। ये विटामिन की कमी पूरी करते हैं, माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा खा गए हैं। तो अब मैं ये भी फेंकूँगा अंदर, ये भी खा लेंगे। देख ये भी मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ी देर तक।